आ गया, इसने मेरे को खाते हुए देख लिया। से स्टार्ट किया था और बस यहाँ तक इतना सही काटा और इतने में इंद्र भगवान हम पे मेहरबान हो गए और बारिश होने लगी। टीप टीप बच गई इंद्रदेव की जय। कुछ तो चुबा। आया स्टफी, चलते हम घर की ओर। फिर से बारिश, देखो एप्पल, छुटकू छुटकू एप्पल इधर भी है। फिर मेरी मम्मी को चैन नहीं है। वही काटा लगा वही माँ क्या क्या बोल रहे हो आप? शर्म नहीं आती? आप कैसे बोलते हैं? बिल्कुल भी नहीं। वाह, ये ऐसे क्यों दिख रहा है यार? जागे रहो यार, मेरे बाल के ठीक है। अभी नहीं चाहती कि मैं खाऊं। स्टिल वाचिंग। टफी क्या हो रहा है? टफी इतनी बड़ी बेइज्जती स्टफी मेरी। फिर से बारिश होगी। इतना सब बोले तो कौन नहीं उठा सकता है? मैं उठा लूंगी, मैं इतना उठा सकती हूँ। अपनी तरफ डफर ऊपर जाती है। मेरे ऊपर जाती है।